अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये जनरल सफ़र की वॉशिंग मशीन आई है 14 किलो वाली। इसमें ये प्रॉब्लम है, जब ऑन करती है ना इसको, ये देखो ये क्या कर रही है। ये फोर्थ डोर का ना इसकी वजह से आ रहा है ना, ये देखें ये इसकी ब्लिंकिंग कर रही है एलईडी। इसके बोर्ड में मसला है, ये बोर्ड क्लियर करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको ये बताएंगे इसमें क्या फॉल्ट था, वो निकालते हैं इंशाल्लाह। निकालने के बाद अभी इसकी किट ओपन करेंगे। किट ओपन करने के बाद आपको फॉल्ट भी साथ साथ बताएंगे इसमें क्या फॉल्ट है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक शेयर किया करें, सब्सक्राइब करें, ताकि हर जो फॉल्ट हम निकालते हैं आप तक पहुंचते रहें। बेल आइकॉन को भी दबाएं। तो अल्लाह हाफ़िज़, ज़्यादा लाइक और शेयर करें।